Good morning, dear students. Welcome back to the class. We are studying our lesson number 3, that is playing with numbers. In the previous lectures, we have completed how to check the given number is prime or not. So, just let's recall it. So, if the given number is prime or not, if you have to check it, so how will we check? We first check the divisibility of that given number with all the prime numbers. हम क्या करेंगे? हम उस prime जो भी number दिया गया है, उसकी divisibility check करेंगे सारे ही prime numbers के साथ. If the given number is divisible by any of the prime number, then we can say that the given number is not prime number. अगर वो जो हम लोग prime numbers ले रहे हैं, उसमें से किसी भी एक से divide हो गया, तो वो prime नहीं है, क्योंकि prime number की definition यही होती है कि वो किसी भी number से divisible नहीं होता है. और अगर वो किसी भी prime number की divisibility crack नहीं करता, that means if the given number is not follow the divisibility of any of the prime number, so we can say that the given number is a prime number. In short, अगर हमें कोई number दिया है, आपको सारे prime numbers के लिए उसकी divisibility check करनी है. अगर वो divide हो गया तो prime नहीं है, और divide नहीं हुआ तो prime है. ठीक है? और हमने इसी अगर आपको ये check करना है कि given number is a prime or not, for this you have to know the divisibility of every number. So learn the divisibility of all the numbers. Okay, now our next topic is prime factorization. Okay, so what is our new topic? Prime factorization. Again there is a word prime. That means here also we use the prime numbers, है ना? अगर हमारा नाम में ही prime है, that means हम यहाँ पे भी prime numbers के बारे में बात करने वाले हैं. Okay, so in the prime factorization, just like the divisibility. Okay, जैसे हम अगर किसी number को factors निकालने होते हैं, जब हमें किसी number के factors निकालने होते हैं, तो हम क्या करते हैं? Division करते हैं, एक-एक number से division करते चले जाते हैं, हमको दो-दो factors का pair मिलते जाता है. That method is called the division method. Just like we have done in a suppose 16. What are the factors of 16? So 1 into 16, 2 into 8, and 4 into 4. Okay, these are the factors. So factors of 16 are factors of 16. Factors of 16 are 1, 2, 4, 1, 2, 4. Again 4, so skip it. 8 and 16. So the factors of 16 are 1, 2, 4, 8 and 16. Okay, so this is this method is called the division method. But today we are studying the tree method. Today we are studying the tree method. What is tree method? Tree method means जैसे tree होता है, tree में जैसे branches होती है, बहुत सारी ऐसी branches होती है ना tree में. Just like that branches we are using in the prime factorization. जब आप prime factorization करोगे tree method से, तो आपको जो structure दिखेगा वो एक tree की तरह दिखेगा. ठीक है? So हम लोग अभी एक example लेते हैं और देखते हैं कि prime factorization by tree method कैसे होता है. Okay? So prime factorization and in which we are studying which method? Tree method. Okay? Tree method. Okay? Which method we are studying? We are studying the tree method. Okay? Factor tree method या tree method. आप जो भी बोलना चाहो. Suppose a number given is 64. Suppose number given here is 64. Okay? आपका जो given number है वो है 64. ठीक है? हम लोग 64 का factorization कैसे करते हैं? ठीक है? I will take the different type. So just look at it. आपका पूरा ध्यान concentration यहाँ होना चाहिए, क्योंकि हम लोग एक नया topic पढ़ने जा रहे हैं. ठीक है? So 64 is not a prime number. 64 prime number नहीं है, क्योंकि उसका जो unit place का digit है वो 4 है, और जिसकी last में 4 होता है वो कभी भी prime नहीं होता है, because if there is a digit 4 at the unit place, it must be divisible by 2, so it is not a prime number. So if it is
स्क्वेयर बॉक्स में, किस बॉक्स में, स्क्वेयर बॉक्स में, ठीक है। जो नंबर्स प्राइम नहीं है उन्हें लिखना है स्क्वेयर बॉक्स में, और जो नंबर प्राइम है उसे लिखेंगे हम सर्कल में, ठीक है। तो 64 इज अ फैक्टर, 64 को 2 से डिवाइड होगा ये, तो आप लिख लो 64 2 एंड 64 का दूसरा फैक्टर क्या होगा, 32, है ना। जब आप इसे 2 से डिवाइड करोगे तो आपको क्या मिलेगा, 32। सो 2 into 32 इज इक्वल टू 64। Then here 2 is a prime number, so we will write it in a circle, and 32 is not a prime number, so we will write it in a square. ठीक है, समझ में आया, क्या किया आपने 64 के दो फैक्टर, स्टार्टिंग के दो फैक्टर, विच टू फैक्टर, वन को स्किप करना है, ठीक है, वन वाला फैक्टर नहीं लेते हैं, वन ऑलवेज फैक्टर होता है हर नंबर का। सो हियर वी आर टेकिंग द 2, 2 इंटू 32 इज इक्वल टू 64, 2 इंटू 32 इज इक्वल टू 64, 2 इज अ प्राइम नंबर, सो दैट वे विल रिटर्न इट इन अ सर्कुलर सर्कल, एंड 32 इज अ कंपोजिट नंबर, सो वी राइट इट इन अ स्क्वायर बॉक्स। आफ्टर दैट यू हैव नॉट डन एनीथिंग, आपको प्राइम नंबर के साथ कुछ नहीं करना है, यू हैव टू फैक्टराइज योर 32, ओके। सो द फैक्टर्स ऑफ 32 आर 4, अगेन 2 एंड 16, फैक्टर्स ऑफ 32 आर 2 एंड 16, सो 2 इज अ प्राइम नंबर, सो वी विल रिटर्न इट इन अ सर्कल, एंड 16 इज नॉट, सो वी विल रिटर्न इट इन अ स्क्वायर, ओके। आफ्टर दैट 2 इज अ प्राइम नंबर, सो स्किप इट, फाइंड आउट द फैक्टर्स ऑफ 16, दैट इज 2 8 आर 2 8 आर, अगेन 2 इज अ प्राइम नंबर, सो वी विल रिटर्न इट इन अ सर्कल, एंड 8 इज नॉट, सो वी विल रिटर्न इट इन अ, ओके। आफ्टर दैट 2 4s are 2, 4s are 8, 2 4s are 8, it is not a prime number, so in a square, and it is prime number, so we will write it in a circle. After that 4, we will write it in a 2 into 2, 2 into 2, and 2 and 2 both are prime numbers, so we will not doing anything in the next step, क्योंकि आपका last step जो है उसमें दोनों भी factors prime आने चाहिए, अगर आपके लास्ट स्टेप में दोनों ही नंबर्स प्राइम आ गए दैट मींस अब आपको कुछ भी करना नहीं, दिस इज योर प्राइम फैक्टराइजेशन, ओके। वी विल डू इट इन अ डिफरेंट वे आल्सो, सपोज 64, ठीक है, 64 कैन बी रिटन एज 8 इनटू 8, 64 कैन बी रिटन एज 8 इनटू 8, सो 8 इनटू 8, ओके। 8 is a composite number, 8 is not a prime number, so we will write it in a square box, okay। अगर कोई number square box में है तो आपको factor निकालने हैं, अगर वो नहीं है तो आपको कुछ नहीं करना, ठीक है। So 8 can be written as 2 into 4, 8 can be written as 2 into 4, and this 8 can be also written as 2 into 4, okay। So this 2 is a prime number and this 4 is not, again this 2 is prime number and this 4 is not, again this is a prime number so you can't factorize it, but this is not a prime number so factorize it, 2 2's are 4, 2 2's are 4 and 2's are 4, so, and all are the prime numbers, so this is your final step, okay। So from these 3 we can write 64 एज, हम इस 3 से 64 को ऐसे लिख सकते हैं, 2 into 2 into 2 into 2 into 2 into 2, how many 2s are there, 6, so 2 into 2 into 2 into 2 into 2, आपको सिर्फ वही नंबर्स लेने हैं जो सर्कल्स में, जो नंबर स्क्वायर ब्रैकेट में है, स्क्वायर बॉक्स में है, उसको आपको नहीं लेना है। अगर आप इस मेथड से निकालोगे तो 64 इज इक्वल्स टू, हियर ऑल्सो 1 2 3 4 5 6 2s आर देयर, सो 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 6 9, आप देखोगे आपने दो अलग अलग 3 मेथड से बनाया है, ये और ये, बट दोनों ही मेथड्स में आपके जो फैक्टर्स आए हैं या जो प्राइम फैक्टराइजेशन आया है वो सेम है। प्राइम फैक्टराइजेशन मीन्स यू हैव टू फैक्टराइज 64 इन टर्म्स ऑफ प्राइम नंबर्स, आपको जो 64 के सारे ही फैक्टर्स लिखने हैं इन द फॉर्म ऑफ मल्टीप्लीकेशन,
वो सारे ही नंबर जो यहाँ पे लिखे जाएंगे वो सारे नंबर प्राइम नंबर्स होंगे. ओके, सो दिस इज कॉल्ड द प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ अ नंबर. इसे ही क्या बोलते हैं, प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ अ नंबर. हम एक और नंबर ले लेते हैं. टेक वन मोर एग्जांपल फॉर दिस. सपोज 48, वी आर टेकिंग नंबर 48. ओके, सो 48 आपको क्या याद आता है? 48 किस टेबल में आता है? 8 6 48. सो वी विल राइट इट एज 8 6 48. बोथ आर नॉट प्राइम नंबर्स, दोनों भी प्राइम नंबर्स नहीं है. तो हम क्या करेंगे, इसे स्क्वायर बॉक्स में लिखेंगे. ठीक है, अब आप बताएंगे 8 किसके टेबल में आता है? 2 के टेबल में आता है. यस, 2 4s are 8 एंड 6 इज आल्सो 2, 3s are 6. 2 4s are 8 एंड 2 3s are 6. 2 इज अ प्राइम नंबर, 4 इज नॉट. 2 इज अ प्राइम नंबर, 3 इज आल्सो प्राइम. ठीक है, तो अभी ये तीनों तो प्राइम हो गए. अभी हमें फैक्टर से निकालना है 4 के. सो 4 कैन बी रिटन एज 2 into 2. ओके, सो 2 into 2 बोथ आर प्राइम नंबर. सो वी विल राइट इट एज, सो बाय द प्राइम फैक्टराइजेशन 48 कैन बी रिटन एज 48 कैन बी रिटन एज वेयर इज सर्कल्स 2 कितनी टाइम्स है, 4 टाइम्स एंड 3 इज 1 टाइम. ओके, सो नाउ डिफरेंट में 12 4s are 48. यस, सो वी कैन राइट इट एज 12 4s are 48. बोथ आर कंपोजिट नंबर्स, सो वी विल राइट इट इन अ स्क्वायर बॉक्स. आफ्टर दैट 12 कैन बी रिटन एज 4 3s are 12. ठीक है, 4 जो है कंपोजिट नंबर है स्क्वायर बॉक्स में लिखोगे, 3 प्राइम नंबर है तो सर्कल में लिखना है. ठीक है, 4 कैन बी रिटन एज 2 into 2 एंड बोथ आर प्राइम, सो वी विल राइट इट इन अ सर्कल. आफ्टर दैट 4 कैन बी रिटन एज 2 into 2 एंड बोथ इन अ सर्कल. सो इन दिस वे 48 कैन बी रिटन एज 2 4 times एंड 3 ओनली 1 times. ठीक है, दैट मीन्स आप कोई भी फैक्टर्स ले लो, आपका जो प्राइम फैक्टराइजेशन है वो सेम आएगा. दैट मीन्स यू कैन टेक एनी टू फैक्टर्स फर्स्ट. यहाँ हमें लिया था 8 6s are एंड हियर वी टेक 12 4s are. इन बोथ द मेथड्स योर प्राइम फैक्टराइजेशन इज सेम, बट रिमेंबर द पॉइंट, यू हैव टू राइट ऑल द नंबर्स इन द मल्टीप्लीकेशन फॉर्म. आप सारे ही नंबर्स जो लिखोगे वो मल्टीप्लीकेशन के फॉर्म में होंगे एंड गिव द मल्टीप्लीकेशन सिंबल इन बिटवीन देम. एंड इफ यू वॉन्ट टू चेक योर आंसर इज करेक्ट और नॉट, यू कैन चेक इट. आपको अगर चेक करना है कि आपके नंबर्स जो आपने प्राइम फैक्टराइजेशन निकाला है वो करेक्ट है या नहीं है, तो आप क्या करोगे, सिंपली मल्टीप्लाई ऑल दीज नंबर, मल्टीप्लाई ऑल दीज नंबर्स. इफ योर आंसर इज दिस, दैट मीन्स योर प्राइम फैक्टराइजेशन इज करेक्ट. लेट अस चेक इट. 2 2s are 2 2s are 4, 4 2s are 8 8 2s are 16 16 3s are 48. है ना, देखो 2 2s are 4, this 2 2s are 4, then 4 2s are 8 8 2s are 16 and 16 3s are 48. That means your prime factorization is correct. But for the tree method, you must know which number is a prime number and which number is a composite number, at least up to the 20. आपको एटलीस्ट 20 तक तो ये पता ही होने चाहिए कि कौन से नंबर्स प्राइम है एंड कौन से कंपोजिट है. सो मेक द लिस्ट ऑफ ऑल द प्राइम नंबर्स एंड ऑल द कंपोजिट नंबर्स फ्रॉम 1 to 20, और इफ यू कैन सो गो फॉर द 30 ऑल्सो. सो फाइंड आउट ऑल द प्राइम नंबर्स बिटवीन 1 to 30 एंड ऑल द कंपोजिट नंबर्स फ्रॉम 1 to 30 एंड लर्न देम. आप उनको लर्न कर लो, तो आप जब ट्री मेथड अप्लाई करोगे, व्हेन यू आर अप्लाइंग द ट्री मेथड
you can understand which number is a composite number and which number is a prime number. Because in the tree method, it is very important to recognize which factor is a composite and which factor is a prime. Okay, so in the exercise 3E, there is a question, write the prime factorization of each of the following number, and there are 12 questions. How many questions are there? There are 12 questions. So solve all these 12 questions so that you can practice your tree method. है ना? आपको क्या करना है? ये सारे के सारे 12 questions solve करने. आप solve करोगे तो आपका practice भी हो जाएगा tree method का और आपके exercise का question भी solve हो जाएगा. Okay? So solve question number 1 of exercise 1E just like we done here. आपको क्या करना है? बस इसी तरीके से करना है और जो composite numbers है, write in a square box and the prime numbers in the circle and in the last, write all the prime numbers which are in the circle and give the multiplication symbol in between them. Okay, so in this way tree method and the remaining process we can take it in a जो remaining questions है या remaining topic है इससे related हो हम next lecture में लेंगे. Till then, bye, take care.